आंखें खोलती है। सामने एक रोशनी से बना दरवाजा है। उसके आसपास चमकते पेड़ और गीत गुनगुनाते पत्ते। दरवाजे पर लिखा था, सिर्फ साफ दिल वाले ही अंदर जा सकते हैं। नूर ने हाथ लगाया और दरवाजा खुल गया। अंदर एक बोलता तोता कहता है, अंधेरा बढ़ रहा है, जल्दी करो। नूर पहली बार उस जंगल की सांस महसूस करती है।